Hello, Sumit again. A very good evening. Thank you. And congratulations for the show. Thank you. Mouni, before we start with you, much appreciate कि आपने ये cause को चुना and you took the initiative to present this show and also with Mouni. क्या प्रेरणा थी, what was your inspiration and why you thought about it? Yeah, of course. Okay, so obviously I feel this is something that the collection basically, if you saw, was segregated in two. The dark time for gay men and women where we had to be hidden. We were always scared of the cops attacking, someone knocking on the door. And then of course Article 377 being dissolved completely. And then the burst of color which represents freedom and happiness, and we can finally be who we want to be. So that was the color. And then now we are all at peace. That's where the white comes in, which is where Mouni comes in. You know, I was really hoping that she was free because she really represents my brand. She's someone who's worked so hard and she's doing such amazing work now. So I'm really glad that I got her. Fine. I am the one who's honored to be working for him, and I'm really glad I got that call to work on his show and for such a brilliant cause. And so well done, so well put up. Everybody, all the models were so good, all the clothes were so beautiful. So yeah, I just happened to be a tiny piece of this perfect puzzle. आजकल बोलने को कहाँ मिलता है कि पहली बार कोई चीज़ किया है. इतना समय इसलिए लिया है क्योंकि जैसे आपने देखा, मैंने टीवी से फिल्म में आने के लिए भी काफ़ी टाइम लिया क्योंकि सही चीज़ करना बहुत ज़रूरी होता है. तो इनसे ज़्यादा सही और कौन हो सकता है. सो या सो व्हेन द टाइम वाज राइट एंड ही कॉल्ड, आई डिसाइडेड. ये बताएंगे इनका है, ये बेटर बता पाएंगे. सो बेसिक इंस्पिरेशन विंग्स से था. विंग्स रिप्रेजेंट फ्रीडम, इट रिप्रेजेंट्स फ्लाइंग. हम उड़ रहे हैं. सेक्सुअलिटी इज नॉट जस्ट अबाउट बीइंग बिहाइंड डोर्स. नाउ उड़ सकते हैं जहाँ चाहे. सो नेवरथलेस द इंस्पिरेशन वॉज फ्रॉम द विंग्स ऑफ अ पिजन एंड दैट्स व्हाई. वेल, वाइट मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट कलर है और इस शो के लिए तो बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंट है बिकॉज इट सिम्बलाइजेस पीस, एक्सेप्टेंस, द फ्रीडम टू बी, टू हैव द करेज टू लिव लाइक हु यू वॉन्ट टू बी. सो या दैट इज दैट दैट्स ऑल अबाउट. आप डांस करते हुए, एक्टिंग करते हुए तो कॉन्फिडेंट रहती हैं और आप जो फिल्म की उसमें आपने बेहतरीन काम किया. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Brilliant she was. इसपे चलने के लिए पूरे कॉन्फिडेंस में थे. बहुत नर्वस थी, बहुत ही ज़्यादा नर्वस थी. But she, you know, she wanted to rehearse. She was like, "Let's rehearsal करते हैं." But we didn't get the time. So she did it without any rehearsal. बहुत ज़्यादा नर्वस थी. प्रे कर रही थी, फिंगर्स क्रॉस करके कि बस ठीक से हो जाए और हो गया. थैंक यू. बहुत ज़्यादा, आई थिंक इट्स बाय फार वन ऑफ माई मोस्ट फेवरेट सेट्स दैट आई हैव बीन ऑन. It was an enriching experience working with the entire cast and crew. Rajkumar is brilliant. He is such a superlative actor. वो literally आपको बता, I mean, somebody will tell you you're doing right or wrong. He tells you how to do it. So that is something, and I learned a lot on this set. So I'm very thankful. Of course, actually, I feel it's very important to understand that it's not just women, men also go through it, and they have to accept it and also come out. You can't be ashamed of it. It's something that is to be tackled seriously. And not just the industry, you know. I genuinely feel that little children, yes, or boys and little girls in our neighborhoods, sometimes in families, they go through so much. They go through some or the other form of harassment and they can't talk about it.
So this is all about that, and I just hope and pray that, you know, sometimes it catches momentum in our country, but unfortunately it loses its strength and pace. It's very important at such times everyone sticks together and sort of takes action. You have to go to the court of law. बहुत ज़्यादा सही लग रहा है. हाई टाइम. अब नहीं बोलेंगे तो कब बोलेंगे. इनफैक्ट मुझे भी लगता है कि कोर्ट ऑफ लॉ में जाना चाहिए. वो तभी हो सकता है जब आप प्रेजेंस ऑफ माइंड रखें और प्रेजेंट की बातें बोलें, क्योंकि इनमें से कुछ केसेस ऐसे हैं जो इतने साल पुराने हैं कि देर इज़ नो प्रूफ और एविडेंस लेफ्ट. सो आई थिंक एज वुमेन और मैन, हूएवर इज़ गोइंग थ्रू एनी काइंड ऑफ हैरेसमेंट शुड कम आउट इन द ओपन एंड टॉक अबाउट इट, बिकॉज दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. दीज इट्स डिस्टर्बिंग, इट्स ट्रॉमेटाइजिंग द काइंड ऑफ न्यूज़ आई बीन रीडिंग. I think they're doing the right thing. Yep. They're doing the right thing, and feel, if I may interrupt, it's very important to understand that they are humans and they have the right to make individual decisions and choices. And choices to start talking and start supporting at a specific time, because their careers at stake. They also have a family, so they will come out. Everyone will talk about it at the right time. क्या होता है प्रेशर इतना करते कि इसने क्यों नहीं बोला, उसने क्यों नहीं बोला. They will all talk when the time is right. जी मैंने पढ़ा and I thought he did the right thing. Yes. बहुत ज़्यादा. आई थिंक यू नो आई थिंक ईव टीजिंग हम सबके साथ हुई है एज ए चाइल्ड. आई हैव स्टडीड इन दिल्ली. आई हैव बिन पेट्रीफाइड एवरी इवनिंग दैट आई हैव वॉकड आउट ऑन स्ट्रीट्स. दिस इज समथिंग दैट आई हैव पर्सनली एक्सपीरियंस, द फियर ऑफ वॉकिंग आउट एंड बींग ईव टीज्ड और बींग लुक्ड एट बैडली. दिस इज एंड इट टेक्स एंड I used to be a person who used to be so scared to talk about it, because you know हमारी society unfortunately ऐसी है कि वो उंगली लड़कियों पर ही उठाते हैं. तो जब मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा हिम्मत की ज़रूरत होती है when you actually talk about an episode of your life and out in public, when she must have given it out to you. You could have judged her, somebody could have shamed her, but she did not worry about it. So, जी बहुत सराहनीय है. थैंक यू. आपके स्ट्रॉन्ग व्यूज हैं, हम लोग हमेशा प्रशंसा करते हैं कि आपके विजडम के जो वर्ड्स रहते हैं. थैंक यू. एंड प्रॉब्ली यू आर सपोर्टिंग एवरीवन, एवरी वुमन आउट देयर. यस आई एम. आई एम. एंड मेन. एंड मेन. थैंक यू सो मच. थैंक यू.
Thank you. Thank you. It was a very nice experience. I have these lovely ladies walking for me, and I have such beautiful jewelry which they've given for the show. So it was a very nice show. All of them have made it come through. So I want to know, what is your collection inspired from? Nature, antique clothes. I've reworked some of my old designs, which are 30 years old. Wow. Change them around and put them again. See, a good design, even he'll agree, that always, you know, turn it a little bit, it still sells. A classic, which never goes out of. Tell us about how is your experience today? I think I consider myself to be very privileged to be working for ma'am. And I was fortunate enough to open the show. As she said, it's more about the authenticity of the brand and of how beautifully classic this is. And that's what makes it special, I feel. And tell us a little about your attire and clothes. It's looking very beautiful. Thank and you. Jewelry. I think the best part about it is the color. I think light pink is the color that suits almost everyone, and it makes everyone look very pretty. To go with it is such a beautiful, delicate, yet very modern jewelry that Sir has been able to, you know, give us. So yes, I really love what I'm wearing today. Thank so you. Are you also hinting that these are going to be the colors? Could we see Sir also wearing?
about? Actually, मेरी सहेली है मासूमा तो मुझे नहीं पता कि वो इतनी talented है and it's a wonderful range और most beautiful was I think the fact that the pastel shades जो उन्होंने use किया है the textures of the fabric and the different जो उन्होंने जैसे embellishments on the lace and also the you know the net it was a very nice I love the collection very nice I feel like I want to be thin again and I feel like I want to be a bride again What could be the future of fashion? Fashion is never going to die. It's going to keep on evolving, changing, because, I mean, fashion is something, it's fashion is aspirational. So if aspirations don't die, fashion is never going to die. बिल्कुल ये I think ये पहला show है Bombay Fashion Week का पहला show है आज. फिल्म इंडस्ट्री के बारे में क्या कहना चाहूँगी? नहीं, I don't think this is the right platform. You take my interview sometime. आप तो दोस्त हैं, कभी भी फोन कर सकते हैं. नहीं, ये हमारे बहुत क्लोज हमारे हैं, जो मासूमा नाम जैसी, दीपक नाम जैसी, तो हमको विश करने आए थे. यूजुअली ये काम जो यंगस्टर्स का है, सब यंगस्टर्स आते हैं, लड़कियाँ आते हैं फॉर गर्ल्स, लेकिन फिर भी वी केम टू विश देम ऑल द बेस्ट फॉर ज़ाफ. इन्होंने जो नया एक फैशन या एक क्रिएट किया करने के लिए मासूमा नाम जैसी ने, सो वी विश हर ऑल द बेस्ट एंड ऑल द लक. ऑल द बेस्ट फॉर ज़ार्फ एंड जो आज जो शो देखा तो बहुत अच्छा लगा एंड वी विल विश ऑल द बेस्ट टू दीपक नाम जोशी एंड मासूमा नाम जोशी एंड ज़ारा. सर, मीटू मूवमेंट की बात करना चाहूँगा, जिस तरह से डे बाय डे सबका नाम आ रहा है, आप भी एक डायरेक्टर हैं, जैसे कि आशुवास भी का नाम आ रहा है, आपने भी पढ़ा हो, क्या कहना चाहेंगे आप उनके बारे में? देखो, अभी ये मूवमेंट चला हुआ है तो इट्स गुड. जो हैरेसमेंट वगैरह जो सब हो रहा है तो उसके बारे में जो सब कर रहे हैं, लेकिन देर इज़ ऑलवेज कॉइन हैज़ टू साइड्स, दो तरफ है कॉइन, तो दोनों तरफ से जो होता है प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन, प्रॉपर ये एक तरफ है ये है तो एक तरफ ये, दोनों तरफ से कंफर्म कर लेना चाहिए क्या है. तो ये बात तो अच्छी है कि जो लड़कियों का वीमेन को जो हैरेसमेंट होता है वर्क प्लेस पर, वो डेफिनेटली नहीं होना चाहिए. और जो वो तो बाद में मालूम पड़ेगा क्या होता है क्या नहीं है, वो सब चल रहा है, अभी तो सब अभी चल रहा है, हम भी डेली न्यूज़ में देख रहे हैं, सब कुछ चल रहा है जो है. उनका फर्स्ट था शो और बहुत ही अच्छा था, जिस तरीके से प्रेजेंट किया था सारे के सारे कॉस्ट्यूम, आई थिंक दे वर अमेजिंग, दे वर लवली कॉस्ट्यूम, ईच एंड एवरीथिंग वाज वेरी नाइसली डन. सो आई एम रियली हैप्पी एंड आई एम यू नो विशिंग ऑल द बेस्ट फॉर द फ्यूचर. सो या, आई थिंक शी वाज फैंटास्टिक इन व्हाट शी वाज वेयरिंग, शी लुक्स स्टनिंग एंड शी डिड अ वेरी गुड जॉब. ऑब्वियसली शी वाज द शो स्टॉपर of the show and I think she was just stunning. What like film agli film meri aayegi agle saal, main sab official announcement ka wait kar raha hu, to I think hopefully next year tak to aayi jane chahiye official announcement. So yeah, ji bilkul main iske bare mein abhi to kuch bolna nahi chahunga kyunki you know main us zone mein to bhi hui nahi, main abhi yahan par event ke liye aaya hu to main bhi usi ki sirf baat karunga. मीटू के बारे में अगर मैं कहूँ भी तो क्या कहूँ, क्योंकि मैं तो जज तो हूँ, आई एम नॉट द जज हियर दैट यू नो टू जज एनीथिंग और यू नो आई डोंट इवन नो अबाउट एनीथिंग, सो आई कैन इवन कमेंट ऑन दैट. सो दैट्स अबाउट इट. थैंक यू सो मच. थैंक यू.
एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा और मुझे बिल्कुल एकदम रॉयल इंडियन प्रिंसेस की तरह महसूस हुआ वाइल वॉकिंग द रैंप. और जो मसूमा है उनका शी इज़ द डिज़ाइनर, शी इज़ द वन जिन्होंने इतना अमेजिंग कलेक्शन बनाया है. और जो ब्रांड है, ब्रांड का नाम है ज़ार्फ. ज़ार्फ का ज़ार्फ एक ऐसी ब्रांड है जो स्टैंड्स फॉर द एबिलिटी टू बी द ग्रेटेस्ट. तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा कलेक्शन एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड कॉन्ग्रेचुलेशन टू यू. थैंक यू. जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये मुझे लगा था ये गॉर्जियस कलर इन पर बहुत अच्छा लगेगा, मरून, एंड ये जितनी खिल रहा है जैसे इन पर ये कलर, मैंने सोचा ये बहुत अच्छा लगेगा. एंड इस पर जरदोजी का काम है, थोड़ा सा शेयर है जो सॉफ्टनेस देता है पूरे फैब्रिक को एंड एनहेंस करता है हमारे. बाकी के मेरे कलेक्शंस के बारे में अगर मैं बोलूँ तो देर वॉज सॉफ्ट कलर्स, जैसे कि जैसे आपने देखा होगा कि पीचेस, बेजेस एंड थिंग्स लाइक दैट. एंड देर वॉज सम हार्ड, वेरी वेरी हार्ड कलर्स विथ वेरी वेरी इंटेंस हैंड एम्ब्रॉयडरीज. एंड देर वॉज सम ब्राइडल गाउन्स विच मेड यू फील लाइक अ प्रिंसेस व्हेन यू गेट मैरिड एंड यू वांट टू बी लुक, यू वांट टू लुक द बेस्ट. उसके बारे में एक्चुअली जो ये पहले से प्री डिसाइडेड था जिस तरीके का लुक चाहिए. और या आपको पसंद आया? चलो ठीक है, यही चाहिए, आप सभी को पसंद आना चाहिए. थैंक यू. As I said, inspiration, as she rightly said, that Zarf means a capability of a woman or a person to be. So I feel the clothes are very, very important thing in that. That, you know, you when you wear good clothes, you feel confident. I'm here to enhance every woman's beauty. Every woman has their own beauty textures, and some people are experimental like Urvashi is. But some people are, you know, they settle down with their kind of taste. So my collection today had things like softness and laces and things like that. Some had, as I just earlier said, that some had zardosis and handwork and intrigue work which makes you look like a Maharani. For her, looking, you know, keeping her beautiful, lovely eyes and her lips and everything in mind, I thought she should be looking like a gorgeous Indian bride, you know. And that's how this whole idea of this color, this peach, you know, like peach, and her skin tone goes so damn well. And maroon is the contrast that's enhancing it even more. Yes. ये सवाल आप मुझसे दोबारा करेंगे क्योंकि इसके बाद बैक टू बैक एक और शो है. दूर हैं आप, ऐसी कॉन्ट्रोवर्सीज लिखते रहते हैं तो इस करके जी हाँ. हाँ अभी ठीक है, अभी ठीक है. एवरीथिंग आई कांट डिस्कस राइट नाउ. तो मुझे हमेशा से इंडियन परिधान और कपड़े पहनना ही बहुत पसंद है, चाहे वो सलवार कमीज हो या फिर साड़ी और लहंगा, वही पसंद है इंडियन कपड़े. हाँ, समथिंग लाइक दिस जो मसूमा ने बनाया है, समथिंग लाइक दिस ओनली मैं प्रेफर करूँगी मेरी शादी के लिए. Thank you.
quite enjoyed it. And the good part was that all three designers had very different collections from one another. Well, as I said, the flavors are very different. So where Shaz's was a very simple, nice, everyday kind of a wear, then the other one by Rar was, I loved the music. They had played this old Hindi music and, you know, the entire get up, and I was enjoying those old Hindi songs. And I loved the background music for even the third one by Meghan. So I really liked all three shows quite a bit. I hope so. Let's see. I'm extremely happy that I showcased my collection Serafina at the Bombay Times Fashion Week. My collection is inspired by the celestial angels that are the highest order of angels. They have six wings instead of two. They embody a woman who's a Serafina woman. She's extremely bold and confident in her skin from the outside, but feminine and divine from the inside. Of course, I totally love the collection. I love nudes, and Shazia knows that about me, so she's made me this beautiful outfit. It's gorgeous, it fits like a dream, and of course the embroidery is amazing. She's an angel in disguise herself, so I think the collection is apt. So Western gowns is very in these days, even at weddings, even at events, even at parties. Indian is so easily available, I feel, that Western is something that I keep hunting for red carpets, for me as an actor, but for normal people, I think parties, cocktail events, and stuff like pre-wedding that. Pre-wedding photo shoots. Thank you so much. Thank you. हेलो बहुत अच्छा रहा मैं रार स्टूडियो के कपड़े पहन रही हूँ एंड वो बहुत ही हिंदुस्तानी ब्यूटीफुल डिज़ाइंस थे मुझे लगा उन्होंने कुछ गुजरे पुराने ज़माने के स्टाइल्स निकाले हैं कपड़ों में एंड इट वाज रियली ब्यूटीफुल द कलर्स दैट आर वोवन ऑन महेश्वरी फैब्रिक आई थिंक द ट्रू कलर्स ऑफ इंडिया केम आउट इन दिस कलेक्शन तीनों मैं सिर्फ कहूँगी मेरे लिए हाईलाइट रार स्टूडियो का शो था ऑनेस्टली क्योंकि उन्होंने बहुत ही हिंदुस्तानी डिज़ाइंस निकाले थे एंड आई थिंक इस दिवाली को बहुत सारे लोग ऐसे कपड़े पहनेंगे क्योंकि इट्स वेरी वेरी ट्रेडिशनल इट्स सुपर्बली वोवन बहुत ही अच्छी क्वालिटी थी एंड द कलर्स वर जस्ट ब्यूटिफुल Definitely. I believe very strongly in women empowerment. मुझे लगता है ये बहुत ही अच्छी movement है लेकिन अगर ये if it's going to give justice and truth, that's what I stand for. And according to me, बहुत सारे लोगों के साथ शायद नाइंसाफ़ी हुई है and अगर ये सच्ची है तो ये सच बाहर निकलना चाहिए और लोगों को बोलना चाहिए बात करना चाहिए इसके बारे में और डेफिनेटली आप लोगों को उनको सपोर्ट करना चाहिए एज अ मीडिया यू कैन नॉट बी बायस्ड आपको किसी का साइड नहीं लेना चाहिए लेकिन आपको सच्चाई के पीछे डेफिनेटली खड़े होना चाहिए और आपको सच्चाई ढूंढनी चाहिए देखिए जब कुछ बदलाव आता है तो डेफिनेटली एक शेकअप होता है जब ये अर्थक्वेक होता है तो पूरी ज़मीन हिलती है लेकिन उसमें से भी कुछ भला हो सकता है कुछ अच्छा हो सकता है हम उसे
सुधार सकते हैं सिचुएशन को, आप मीडिया लोग इसे सुधार सकते हैं, इस सिचुएशन को औरतों के लिए अच्छा बना सकते हैं आप, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे औरतों की स्थिति हमारे देश में इतनी अच्छी नहीं है, एंड दैट्स अ फैक्ट. सो अकॉर्डिंग टू मी इट्स अप टू द मीडिया, इट्स अप टू द पीपल टू गिव द वुमेन अ वॉइस. आपने औरतों को एक आवाज़ दी है, सुनिए उस आवाज़ को और देखिए अगर वो सच बोल रही है तो फिर उनके पीछे खड़े रहिए. थैंक यू. आई एम गुड, हाउ आर यू? चलो नहीं, बस मैं थक गई हूँ. मेरा मेरी पिक्चर आज रिलीज हुई है, बहुत स्ट्रेस है. तो दिस ये जो आउटफिट है रार स्टूडियो का, इनके लिए वॉक किया मैंने. देयर कलेक्शन इज कॉल्ड शीश महल. ये पहनने के बाद मुझे भी ऐसा लग रहा है कि मैं शीश महल में रहती हूँ. बहुत एक एलिगेंट रीगल कनेक्शन है इनका और काफ़ी कंफर्टेबल है. जितना हैवी दिखता है उतना है नहीं, और ये अक्सर होता नहीं है इंडियन आउटफिट्स के साथ. तो आप किसी की भी शादी हो या दिवाली पार्टी, मैं तो बड़ी खुशी से रार स्टूडियो पहनूंगी. इसके लिए तो मेरा इंस्पिरेशन खाली एक ही था. मैं माधुरी दीक्षित जी के बारे में सोच रही थी देवदास से. हेलो, और ये हमारे डिजाइनर्स. हाय. सो बेसिकली इफ यू कैन सी, ये पूरा हैंडलूम है. सो वी वर्क ऑन चंदेरी हैंडलूम, पूरा हैंड एम्ब्रॉयडरी. वी ट्राई टू रिप्रेजेंट इंडियन टेक्सटाइल्स एंड आर्किटेक्चर. एंड आई थिंक दैट्स एन अमेजिंग थिंग, क्योंकि काफ़ी इंडियन डिज़ाइनर्स जो हैं वो बहुत सारे वेस्टर्न इंस्पिरेशंस लेते हैं, लेकिन इन्होंने इंडिया से ही लिया है और वो दिखता है फैब्रिक्स और सारी कारीगरी इंडिया में होती है, विच आई थिंक इज़ वेरी नाइस बिकॉज इंडियंस नीड टू गिव इंडियंस वर्क. पूरी तरह से हमने देखा कि आप सभी ने मिलकर दुल्हन बना दिया रिया जी. इसके लिए इसलिए मुझे लगता है कि फीमेल एक्टर्स को शादी करने की जल्दी इसलिए नहीं होती क्योंकि अपनी लाइफ में काफ़ी बार वो दुल्हन बन के घूम चुकी होती हैं और उन्हें पता है कि आप ठीक है, अरमान पूरे हो जाते हैं. जी, हाय हाय हाय, क्या टॉपिक. नहीं, वी आर स्टिल वेटिंग फॉर यू. अभी हम उसके बाद जा रहे हैं, देखेंगे. लेकिन अभी तक ऑडियंस रिस्पांस काफ़ी अच्छा है. जिन्होंने भी देखा है मुझे बहुत फ़ोन करके बताया कि बहुत पसंद आया है. ट्वीट्स हुए, ट्विटर सोशल मीडिया पे बहुत धमाका हो रहा है. अब फिंगर्स क्रॉस्ड, जलेबी. जलेबी विल रॉक. अब फिलहाल तो सच बताऊँ, दुर्गा पूजा है मेरे लिए क्योंकि मैं बंगाली हूँ. मैं जाने वाली थी कोलकाता में पंडाल हॉपिंग अपने मॉम डैड के साथ, लेकिन इस बार नहीं जा पाई क्योंकि मुझे जलेबी खाना पड़ गया. लेकिन एक अमेजिंग बात है कि अब मुझे राज स्टूडियो के फ्री कपड़े मिलेंगे पूरे. जी, मैं यहाँ हूँ फॉर शाजिया फ्रॉम शाजल, जिनका सबसे पहला शो हुआ था, फर्स्ट शो. एंड आई थिंक क्लोथ्स आर वेरी वेयरेबल. आई एम वेयरिंग वन ऑफ आर आउटफिट्स. आई थिंक टुडे इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू बी एबल टू वेयर द सेम क्लोथ्स इन पर्सन एंड नॉट जस्ट वॉच देम ऑन द रैम. आई थिंक शाजिया'ज एम्ब्रॉयडरीज वर वेरी इंट्रिकेट एंड द कट्स वर वेरी नाइस. सो कूडोस टू हर. यस, so I'm wearing this dress. I don't know if you can see the whole dress, but it's by Shazia and Shazil. And I'm ready to go for a party right now. I'm actually heading to Bandra, so I'm very comfortable coming to a show in it as well as going for a party in it. Thank you. Thank you so much. बहुत अच्छा रहा. हमेशा ही फैशन वीक अटेंड करना मुझे बहुत अच्छा लगता है. इतनी सारी क्रिएटिविटी देखने को मिलती है. दिस इज़ वन पार्ट ऑफ यू नो आर्ट दैट आई एब्सोल्युटली एडमायर. एंड क्योंकि मेरे में डिज़ाइनिंग का वो नहीं है, सो आई फील रियली हैप्पी. एंड देन ऑफ कोर्स आई लुक फॉरवर्ड टू वेयरिंग देम. जैसे कि आज हम दोनों ने रार स्टूडियो, जिनका अभी शो था, उनकी डिज़ाइन पहनी है. सर,
मैं एक्चुअली सेवरल फैशन शोज जाते रहता हूँ, लेकिन आज जो तीन जेंटलमैन थे, थ्री मैन, दे टोल्ड मी टू वेयर द आउटफिट एंड कम एंड सिट, सो आई सेड ग्रेट. और जब फैशन शो शुरू हुआ सो पहला था कंटेम्प्रेरी वेस्टर्न, लेकिन जब उनका आया यू कुड सी द काइंड ऑफ डेप्थ एंड एनालिसिस दे हैड विद द इंडियन वेयर, और इतनी खुशी हुई देखकर कि इट वाज सो वेल प्रेजेंटेड, द क्लोथ्स वाज सो गुड, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली वी वर वेयरिंग द बेस्ट क्लोथ्स इन द हाउस. आपके अटायर के बारे में सी टुडे जो रार स्टूडियो जिनका डिज़ाइन हमने पहना है, दे हैड वेरी नाइस इंडियन फील. उनका इंडियन कलेक्शन था जो आई थिंक परफेक्ट फॉर दिवाली होगा विथ ब्यूटिफुल इंडियन म्यूजिक, एंड ऑफकोर्स इट्स वन फ्रॉम देयर कलेक्शन लॉन्ग अनाकली. Yes, it is for an upcoming project. You'll read about it, see about it, right? बहुत क्यूट लगती हैं, लेकिन मैंने शुरुआत से लंबे बालों के साथ जानता हूँ, तो मेरे लिए हर अंदाज अच्छा है. कभी लंबे बाल, मैं तो कह रहा था फुल बॉयकॉट कर दें. हाँ, मैंने सोचा था एक ही बार में उड़ा दो सारे, तो बहुत अच्छा लगेगा. ये प्रोजेक्ट खत्म हो रहा है, जैसे ही इसने बॉयकॉट किया मैं अपने बाल लंबे कर दूँगा, सो दैट्स अ गुड बैलेंस हो जाएगा. थैंक यू सो मच. थैंक यू एवरीबॉडी. थैंक यू. Lovely, and I'm wearing Megha and Jigar designer tonight. It's a Sapphire collection this year they're showcasing, and as you see I'm sparkling and I'm gleaming with glory, so all thanks to them. And I'm as you say, the collection is Sapphire, so it's basically with gems put up in a very sophisticated manner, not too much bling, and has a waterfall effect. So that's how they tried to put the entire outfit together, and I enjoyed every bit of it. Pihu ke bare mein, I think so. I'm so happy that the film Sonu Ki Titu Ki Sweetie was received by all of you so well, and people loved it, and you guys still remember it. So that's the point. I think so. It's loved by all of you, and I can't thank you enough for that. Thank you, Ji. Thank you so much. Good luck. Thank you. मैं बहुत बार रैंप वॉक नहीं करती हूँ. आई एम अ सिंगर, सो मैं यूजुअली स्टूडियो से इन एंड आउटडोर शोज पे होती हूँ, बट आई थिंक इट्स ग्रेट टू बी डूइंग समथिंग डिफरेंट, बिकॉज वन, दिस आउटफिट इज़ रियली प्रिटी, एंड मेघा एंड जिगर बहुत ही हार्ड वर्किंग और बहुत ही पैशनेट डिज़ाइनर्स हैं, सो आई फेल्ट रियली वंडरफुल टू वेयर वन ऑफ देयर ब्यूटीफुल पीसेस एंड बी अ पार्ट ऑफ दिस. तो क्वाइट ऑब्वियसली मुझे म्यूज़िक की दुनिया में ज़्यादा कंफर्ट मिलता है, बट जब आउटफिट्स अच्छे होते हैं तो यू नो वी लव टू ड्रेस अप एज परफॉर्मर्स, सो या, सो आई थिंक इट्स एन एक्सटेंशन ऑफ माय जॉब. सो दिस इज़ अ ब्यूटिफुल कॉकटेल गाउन डिज़ाइन बाय मेघा एंड जिगर, एंड it's got some crystals. I believe their line is called Sapphire. So yeah, I think you should check out the rest of the creations as well. Well, November mein ek film release ho rahi hai, usme ek aapko gana sunne ko milega. Then Jan mein ek surprise hai, uske bare mein tab baad mein baat karenge. But that's a beautiful song again. Nahi abhi nahi, baad mein. And Monday ko we're releasing my personal project which is called The Big Band Theory, and usme you'll be able to hear your favorite songs done in a very very unique way with my band, so I hope you guys enjoy it. Can you sing a song tonight jo Monday ko abhi jo suna hua hai wo gaate hai na.
So the name of my collection is called Knights in Shining Armor. As you can see, Divya ma'am is in a entirely metallic corset feel. So it's all about sexy stuff, and it diffuses from a color palette, soft color palette, and it's just about making you feel, making yourself feel good. I think इतनी beautiful sexy dress है अदा ने इतनी मेहनत से बनाई है and you know I just wanted to do full justice to her because I'm walking for her so I wanted कि जितनी अच्छी dress है उतनी अच्छी मेरी energy levels हो और उतना ही अच्छा मैं दिखूँ and thank you so much for the compliment and I think it's just the dress doing the talking you know which जिसकी वजह से मैं इतनी खुश लग रही थी और इतनी positive लग रही थी and of course audience भी बहुत ज़्यादा positive थी So, you know, as you can see, it's like a futuristic dress she's made and I remember the pehli baar jab bhi meri ghar aayi thi to mujhe bola ki maine puri raat baith kar haathon se sew kiya yeah and meri ungliyan dard ho rahi hai to meri ungliyan dard ho rahi hai aur puri raat baith kar maine haathon se sew kiya so I was like wow matlab that's amazing you know and I would like to say ki jo corset fitting hai maine itne designers pehne hai but कभी भी इतनी अच्छी कॉस्ट फिटिंग नहीं आई है सो इट्स लाइक तभी ड्रेस इतनी अच्छी लग रही थी आप सबको शो इतना अच्छा लगा बिकॉज द कलेक्शन वाज सो गुड एंड इट ऑल गोज टू हर यू नो अदा फॉर मेकिंग मी लुक सो सो प्रिटी एंड नाइस थैंक यू वेरी स्पेशल बेटा अपने ड्रेस के बारे में बोलो So I'm wearing my dress as well for my collection. So it's all about feeling romantic and just being in a different world. Not being 2018, being in the 1920s and just having fun. You're a music person. मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा दिन है मेरे लिए मैं अदा का पिता हूँ और मुझे अच्छा लगता है ये बोल के मैं अदा का पिता हूँ यू नो आई एम बीइंग कॉल्ड द फादर ऑफ अदा मलिक विच इज़ वेरी गुड एंड आई सो ग्रेटफुल कि दिव्या जी हमारे साथ हैं एंड शी बिकेम द शो स्टॉपर दर्शन वो सच अ फेमस सिंगर वो भी हैं और माहौल बड़ा रंगीन था बहुत ही अच्छा था इनके जो ड्रेसेस बनाने का स्टाइल मुझे बहुत अच्छा लगा और देखो अगर आप देखो मेटल आमर है किसी ने मुझे पूछा आपका ब्रांड क्या है आपका ब्रांड क्या है तो मैंने बोला माय ब्रांड इज़ नाउ अदा मलिक वो मेरे दिल में है मेरे दिमाग में है और उनके कपड़े भी मैं पहनता हूँ आई वुड लाइक टू से कि आप इतने क्यूट थे रैंप पे आई रियली एंजॉयड योर वॉक ये जो डांस कर रहे थे मतलब मेरे फेस पे स्माइल आ गई जब मैं देख बिल्कुल मैं एक्चुअली दिव्या जी मैं इतना खुश हो गया और क्योंकि इसके जो ड्रेसेस मैंने जो और भी जो लोगों को देखा इनके ड्रेस पहनते हुए देखा मुझे खूबसूरत लगे ड्रेसेस बहुत अच्छे लगे और जब दिव्या जी आई तो सबसे ज़्यादा तालियाँ सीटियाँ मैं बजा रहा था और खासकर जब अदा और उस वक्त जब अनमोल ने भी गाना बहुत खूबसूरत गाया दर्शन मनीष पॉल ने मनीष पॉल वाज आल्सो एंजॉयिंग हिमसेल्फ तो मतलब ये माहौल बड़ा कमाल का था यू नो नॉर्मली मेरा बहुत इंडियन चेहरा है तो मोस्टली मैं रियल लाइफ में भी इंडियन कपड़े पहनना पसंद करती हूँ एंड वेस्टर्न कम पहनती हूँ बट आई थिंक अदा जो मेरे पास आई शी वॉज सो स्वीट शी इज़ जस्ट लाइक अ यंग गर्ल लगता है अभी भी स्कूल में एक्चुअली एंड शी वॉज लाइक कि मैम यू आर माई म्यूज यू आर माई इंस्पिरेशन पता नहीं इसे मुझे क्या क्या बोला एंड आई वॉज लाइक कि इतनी प्यारी लड़की है सो आई हैव टू डू इट फॉर हर एंड एंड ऑफकोर्स ड्रेस इतनी अच्छी थी कि अपने आप ही वो मूड बन गया यू नो विद द म्यूज़िक विद एवरी थिंग एक्चुअली मैंने कुछ भी नहीं किया यू नो सो द क्रेडिट जस्ट गोज टू हर फॉर द एंटायर शो एंड ऑफकोर्स बॉम्बे टाइम्स कोई शक नहीं है कि बॉम्बे टाइम्स ऑर्गेनाइज सो ब्यूटिफुली और ये फैशन वीक एंड वाकई ये कि अदा वाकई दिव्या जी को कुछ कमाल प्यार करती है मुझे बोलते हैं कि मैं इनकी फैन हूँ आई लव और यूज वर्ड करेक्ट बोला शी ऑलवेज कॉल्स हर बॉबी डॉल हाँ शी कॉल्स हर अ बॉबी डॉल थैंक यू कौन है आप इसको क्रेडिट देंगे आप इस चीज़ का
who's your inspiration for credit? My dad. Wow, that's huge. That's huge. Thank you so much. Because he's independent, he doesn't care what people think. So it's all about just loving yourself and just being free. What next from you? What are you planning? I won't reveal my plans, but you'll see something from me very soon. अपने प्लान्स नहीं बताएंगे मगर कहीं ना कहीं फिर से कुछ नई चीज़ लेके आएगी। दर्शन आपको क्या दर्श के बारे में अमेजिंग। मैं तो आई वॉज टेलिंग अनुसर को, मैं कह रहा था कि मुझे आज लेफ्ट आउट फील हो रहा था बिकॉज मैं तो कह रहा था कि काश मैं लड़की होता तो आई कुड हैव ट्राइड टू बी वाओ दैट्स ह्यूज ब्यूटीफुल एंड आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप यंग एज में यू शुड हैव गोल्स and I'm very much connected to them, so I think she's amazing. But ek baat Manish Paul bolke gaya, he was in a hurry to go, but he said a very nice thing. Bola main aaya ada ke liye, but jab maine iske collections dekhe to main khush ho gaya ki thank god aapne mujhe bulaya. I think that was huge. Ki jitne bhi log chal rahe the and wo to main sab dresses dekhe, I was and when we all saw Divya ji, we actually shuru ho gaye hum log clap karne ke, and the dress and the way she designed and the way she carried it today was amazing. Aur hum sab mood mein the, hum sab nach rahe the म्यूजिक के अंदर, बह गए थे ड्रेसेस के अंदर। बिल्कुल, बहुत अच्छी लाइन बोली। यस, फॉर नाउ शी इज़ द इंडियन आइडल एंड आई वॉन्टेड टू बी द इंडियन आइडल फॉर द फ्यूचर फॉर दिस ग्रेट कंट्री इंडिया बिकॉज शी इज डूइंग सच ग्रेट वर्क एंड आई एम प्राउड। एंड बिफोर वी गो, डॉक्टर अमित जी जो त्वचा ने जिसको स्पॉन्सर किया है, डॉक्टर अमित ने, आई थिंक वी कैन थैंक हिम इनफ एंड आई फील that his clinic, मैं गया हूँ वहाँ, is an awesome place to really get your skin glowing. That is इसी नाम इनका डॉक्टर त्वचा। मैं इनको पहले नाम समझता था, इनका नाम ही डॉक्टर त्वचा है, बाद में पता लगा कि डॉक्टर अमित हैं। मुझे बोलते हैं ना, मेरा नाम डॉक्टर त्वचा नहीं, त्वचा मेरी क्लिनिक है। तो थैंक यू सर। मेरा ये फर्स्ट टाइम वॉक था और लाइक इट, मेरा ये पहला वॉक था एंड थैंक्स टू निवेदिता फॉर कॉलिंग मी एंड गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी एंड आई लव्ड इट एंड आप सबका थैंक यू। आप लोग वेट कर रहे थे हमारी एंड सारे मीडिया का एंड एवरीबडी जो देखने हैं अपना टाइम निकाल के, थैंक यू एवरीबडी, थैंक यू सो मच जी। मेरा डेब्यू डुएट वॉक था, फर्स्ट टाइम इन माई लाइफ
इतना टाइम हो गया वॉक करते करते बट बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस था आर क्लोथ्स फॉर अमेजिंग थैंक्स टू निवेदिता शी हैज़ एन इनक्रेडिबली बहुत ही अमेजिंग कलेक्शन है और स्पेशली जो क्राउड जो चेयर कर रही थी उससे भी काफ़ी ज़्यादा बहुत अच्छा महसूस हुआ था इट वॉज़ अ ग्रेट वाइब और हमने बहुत इन्जॉय किया मैडम आपसे कलेक्शन के बारे में थोड़ा अटायर के बारे में जानना चाहिए कि क्या कुछ अटायर है लाइक तो हमारी ब्रांड की फिलॉसफी है कोर वैल्यूज़ है कि हम खुद से इंस्पायर्ड हीरोज़ के लिए कपड़े बनाते हैं कि जो लोग एक्सटर्नल वैलिडेशन नहीं सीख करते पर खुद में इंस्पिरेशन सीख करते हैं तो हमारी कलेक्शन हमेशा बहुत एजी बहुत स्ट्रॉन्ग और बहुत ही टेक्निकली साउंड होती है और आज इन दोनों के कपड़ों में इतनी ब्यूटिफुली हैंडक्राफ्टेड टेक्निक्स है एम्ब्रॉयडरी से लेके एप्लीक से लेके पैटर्न मेकिंग से लेके तो एक बहुत ही खूबसूरत कलेक्शन बहुत ही स्ट्रॉन्ग कलेक्शन सामने आई है फ्रैंकली बीइंग अ मिस इंडिया आई हैव बीन वॉकिंग द रैंप क्वाइट अ बिट बट वॉकिंग फॉर मैम इट्स लाइक सच अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी एंड शी इज लवली एंड आई रियली लाइक द आउटफिट दैट आई एम वेयरिंग राइट नाउ सो इट्स एज शी जस्ट डिस्क्राइब्ड दैट यू नो दिस इज ऑल अबाउट पावर एंड लाइक यू नो वुमेन एम्पावरमेंट सो आई फील लाइक एन एम्पावर्ड वुमन राइट नाउ And I feel beautiful inside of you. Thank you so much. No, big, big thanks to them for sponsoring. Yes, absolutely. Because sponsor karna hi bahut badi baat hai. Jab koi bhi event ho duniya ka. And thanks to the rappers. Thanks to whatever they've done for this show. Because inke bina jab tak upar sponsor ka naam nahi aata, to show aage nahi badhta. So thank you so much. Thank you. अगर मैं बात करूँ आपकी पर्सनली अगर बात करूँ कोई भी show आपके सिंगिंग के बिना स्टार्ट नहीं हो पा रहा था नहीं हो रहा था कोई ऐसा कुछ करना चाहेंगे आप अभी पूरा अभी